हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको आउटडोर फ़ैन मोटर के बारे में बताऊंगा। फ़ैन मोटर को कैसे स्टार्ट करते हैं। तो आप देख रहे हैं लाइन डायग्राम, रेड, ब्लू एंड येलो। हम इसमें कैसे चेक करेंगे कि कौन सा रनिंग है, कौन सा स्टार्टिंग है, कौन सा कॉमन है। तो मैं आराम से चेक कर सकता हूँ कि देखो रेड और ब्लू के बीच में कैपेसिटर है, तो इससे हम जान लेंगे कैपेसिटर है। और येलो जो है कॉमन है, वो मैं आपको अभी दिखाऊँगा कैपेसिटर में। अब जैसे देखिए कैपेसिटर है, कैपेसिटर में हम आपको दिखाएंगे कि कैसे कैसे कनेक्शन किया जाता है और कैसे कैसे सप्लाई दी जाती है। तो आप देख रहे हैं इसमें ये मोटर हमारी है और ये कैपेसिटर है, और मैं कनेक्शन ऑलरेडी कर चुका हूँ। मैं आपको सिर्फ बताऊँगा कि कैसे कनेक्शन करना है। आप देख रहे हैं कि उधर रेड है, वो उधर रेड जो बताया गया है वो कैपेसिटर का फ़ैन है। रेड से इधर कैपेसिटर का फ़ैन में हमने वो दिया इसको। मेरी वायरिंग थोड़ा चेंज है, कलर कोड, बट वो सेम है। इसमें फ़ैन में देख रहे हैं, फ़ैन में ये स्टार्टिंग है, जो फ़ैन होगा वो स्टार्टिंग होगा, तो मैंने स्टार्टिंग दे दिया। और जो कैपेसिटर का कॉमन होगा वो मोटर हो या कंप्रेसर हो, उसके लिए रनिंग बनता है। देख रहे हैं, रेड दिया मैं, स्टार्टिंग दिया, फिर उसके बाद मैं कॉमन दिया रनिंग के लिए। अब मैं आपको दिखाऊंगा कि कनेक्शन कैसे करते हैं। देखो कॉमन भी दिख रहा है उसमें। अब मैं आपको दिखाऊंगा कनेक्शन कैसे करते हैं। जैसे कनेक्शन में देखो दिखा रहा हूँ, ये देखो, ये कनेक्शन है मेरा। एक न्यूट्रल दिया, एक फेज़ दिया, रेड न्यूट्रल दिया इसमें, और एक ब्राउन है फेज़ में। तो ब्राउन मेरा जो है कॉमन में डायरेक्ट चला गया है। येलो जो दिखाया था आपको मैं उसमें लाइन डायग्राम में, येलो देखो कॉमन में है, और मैंने एक जो न्यूट्रल दिया वो दे दिया कैपेसिटर के कॉमन में। अब मुझे तीनों मिल गया है, रनिंग, स्टार्टिंग और कॉमन, तीनों मिल गया। अब मैं रेड दिखा रहा हूँ, ये इधर से का न्यूट्रल दिया हूँ मैं कॉमन में, और एक ब्राउन जो था मेरा वो फेज़ में दे दिया हूँ मैं, और फेज़ में चला गया है। और ये कॉमन में चला गया, वो चला गया रनिंग में। अब आगे दिखाएंगे हम आपको कि स्टार्ट कैसे करते हैं। अब देखो स्टार्ट करेंगे, मोटर चल रही है। ऐसा अगर सॉफ्ट ओनली घुमाते तो आप लोग को रोटेशन ना समझ में आता है, इसलिए मैंने इसमें सेलो टेप लगा दिया, उससे रोटेशन समझ में आता है और इजीली समझ में आएगा कि हाँ देखो रोटेट कर रही है। फॉर एग्ज़ाम्पल मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे कैसे बियरिंग चेंज किया। सपोज़ मैंने इसकी बियरिंग चेंज किया, अब मुझे चेक करना है इसमें नॉइस आ रही, नहीं नॉइस आ रही है। बिफोर रिफिक्सिंग, आउटडोर में रिफिक्स करने से पहले मैं इस चीज़ को चेक कर सकता हूँ। एक बार मैं फिर आपको बता सकता हूँ इसका लाइन डायग्राम, कि देखो इसमें लाइन डायग्राम एकदम नज़दीक से दिखाएंगे। इसमें देखो रेड है, ब्लू है और येलो है। तो रेड और ब्लू के बीच में कैपेसिटर है, और ये देखिए रेड जो है येलो के साथ में है और ब्लू अकेला है। तो बीच में देखो कैपेसिटर का लोगो है। कैपेसिटर का लोगो आप जाएंगे देखेंगे तो कैपेसिटर का लोगो ऐसे ही होता है। कैपेसिटर का लोगो है, और उससे ये मेरा स्टार्टिंग हो गया, रेड मेरा स्टार्टिंग हो गया, ब्लू हो गया रनिंग, और येलो मेरा हो गया कॉमन। जैसा कि मैंने आप लोगों को प्रैक्टिकली दिखाया भी कि हाँ कैसे कैसे किया जाता है। और अभी एकदम अच्छे से देख सकते हैं कि रेड मेरा जो है स्टार्टिंग है, ब्लू मेरा कॉमन है, और येलो मेरा जो है ब्लू मेरा जो है रनिंग है, और येलो जो है कॉमन है। अब आगे मैं आपको दिखाऊंगा फिर से एक बार वायरिंग की कि वैसे वायरिंग कैसे हम करते हैं। आपको जैसा कि दिख रहा होगा, अच्छे से दिख रहा होगा, बहुत ही क्लियर दिख रहा है, हमें दिख रहा है, आप लोग को भी दिख रहा होगा। तो क्योंकि मोबाइल से बनाने में थोड़ा सा अब मैं आपको दिखाऊंगा कैपेसिटर कैसे हम यूज़ करते हैं। देखो 35 + 5 MFD है, तो ये जो 5 MFD है वो मैं फ़ैन के लिए यूज़ करता हूँ, और 35 जो है कंप्रेसर के लिए है। जैसे कि मैं बताया, रेड जो था आपका वो स्टार्टिंग था, ब्लू जो था कॉमन था, और येलो जो था, ब्लू जो था रनिंग था, और येलो कॉमन था। मैं वायरिंग भी आपको दिखा दे रहा हूँ, उधर भी दिख रहा है ना। रेड जो है मेरा मोटर का स्टार्टिंग था, और ब्लू जो है रनिंग था, और येलो कॉमन था। तो इसमें हमने जो है देखो कॉमन को ब्राउन से कनेक्ट कर दिया, और मेरा ब्लू जो है It's caught in the crossfire.